अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग सब। उम्मीद है खैरियत से होंगे। अच्छा दोस्तों, ये छोटी सी एक वीडियो बनाने का मकसद और शेयर करने का मकसद ये था कि दूसरे भाइयों को भी ना थोड़ा फ़ायदा हो जाए इस टिप से। ये जो मेरी बकरी थी, इसने तकरीबन कोई 4 से 5 दिन पहले कोई तकरीबन समझ लें कि 1 से 1.5 किलो गंदम जो थी वो खा ली थी। तो जिसके बाद इसकी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई थी। इसको मोशन भी लग गए थे और इसने बिल्कुल खाना पीना छोड़ दिया था। तो इसका बिल्कुल एक आसान सा और इजी सा इलाज ये किया कि इसको सबसे पहले जो था वो मैंने जो सरसों का तेल थोड़ा सा लिया, तकरीबन 10 से 15 ml तेल लिया। उसी में तकरीबन 10 ml मैंने पानी मिलाया और उसमें थोड़ा सा समझ लें कि 1.5 से 2 चम्मच मैंने मीठा सोडा मिला के फ़ौरन इसको दिया। उसके बाद ये हुआ कि इस पे बिल्कुल किसी किस्म की भी कोई दवाई नहीं दी, इसको किसी किस्म का भी कोई टीका नहीं लगाया। इसको थोड़ा थोड़ा हल्का खाना खिलाते रहे और माशाल्लाह आज चौथे से 5वां दिन है। ये 7 जो अभी आप देख रहे हैं, ये इसकी एक पट है 7। तो माशाल्लाह अब ये है कि ये बकरी अपनी काफ़ी ज़्यादा अच्छी हालत में आ चुकी है। अब इसने अपना खाना पीना भी बहुत अच्छे से शुरू कर दिया है। तो मुझे इजाज़त दीजिएगा। वीडियो बनाने का मकसद ये था कि भाई लोग काफ़ी ज़्यादा जिनको नहीं पता होता वो परेशान हो जाते हैं। तो उस तरह बकरी जो है आपकी वो मर भी सकती है। शुक्रिया।